अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम बैक टू माय चैनल जीएसएम साउथ अफ्रीका। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक सिंपल सी ट्रिक बताऊंगा आईफोन की कि आप कैसे इससे अपने फ़ोन का अलार्म सेट कर सकते हैं। पहले तो आप जाके सेटिंग से करते थे या फिर क्लॉक में जाके सेट करते थे। अभी आपने क्या करना है, पावर का बटन दबा के रखना है। अभी इसको चेंज करते हैं। ये था जी सिंपल ट्रिक, आप अपने आईफोन पे यूज़ कर सकते हैं। विद इन सेकेंड आप अपने फ़ोन पे किसी भी टाइम का अलार्म सेट कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब जीएसएम साउथ अफ्रीका।